हाँ। गाड़ी यहाँ से रेडी होके निकलेगी ना, दिमाग घूमने गया ना लोगों का, आप भी देखना। ये एक बार मारा ना, मारुति में जाओगे ना, अगर आप मेरा नंबर नहीं मांगा ना डीलरशिप वालों ने, कहाँ से करवाया, बाहर निकलेगी तो लोगों का दिमाग खराब हो जाएगा। वो तो पहचान ही नहीं पा रहे कि गाड़ी अपना है।